कि आपको या आपकी फैमिली में किसी को भी सांस फूलने की प्रॉब्लम है यानी ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है तो ये वीडियो आपके लिए है। आपको करना क्या है गाइस, कुछ भी नहीं है। सिंपली जो चुकंदर होता है, आप लोगों ने नाम सुना ही होगा चुकंदर का, पता भी होगा, खाते भी होंगे। इसको बस भून कर खाइए। भून कर खाते ही आपकी 1 हफ्ते में सांस की प्रॉब्लम या उससे कम टाइम ही लगेगा ठीक हो जाएगी। और इसी तरह की हेल्थ से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल एंड शेयर दिस वीडियो विथ योर फ्रेंड्स। थैंक यू गाइस।